So next topic is the transformation of energy. Okay, as we know that the energy can neither be created nor destroyed, but it can only be transferred from one form to another form. Okay, means energy को हम ना कि बना सकते हैं ना destroy कर सकते हैं. The only way that is to transform means एक form से दूसरे form में हम उसे convert कर सकते हैं. Okay, as you have learned earlier. Energy can exist in many different forms. It is only true that energy can be changed from one form to another form. Okay, now we can destroy it, not form it. But energy can be changed from one form to another form. But it also not created nor destroyed. Normally, we talk about using energy, but do you know how it gets converted and used up? Okay, यहाँ पर used up नहीं हो रही, वो सिर्फ convert हो रही है, जैसे कि हमने food खाया. हमें मैकेनिकल एनर्जी मिली, हमने मैकेनिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी मिली, हमने केमिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में मूवमेंट करके फिजिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया. और इवेंचुअली मोस्ट ऑफ इट एंड्स अप एज हीट, बट इट इज सो स्प्रेड दैट इट कैन नॉट बी डिटेक्टेड और यूज. ओके, तो डिटेक्ट नहीं हो रही तो यूज नहीं हुई ऐसा हम नहीं कह सकते, जो कि मैक्सिमम एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन के टाइम यहाँ पर हीट एनर्जी में ट्रांसफॉर्म हो जाती है. Let us see how transformation of energy takes place in our day-to-day life. Some of examples are: the food has chemical energy stored in it. Okay, the food के अंदर chemical energy है जो stored रहती है. When our body uses this stored energy to do some work, it gets converted into kinetic energy. Similarly, when you kick a ball, your muscles change chemical energy from food into kinetic energy. As ball moves through air across the ground, friction slows it down and its kinetic energy is changed into thermal energy. तो ये पूरा जब हमने food लिया और उसके बाद kick किया, तो यहाँ पर जब transformation था, जो chemical energy into heat energy तक यहाँ पर आके पहुँचा. Okay? The next, the car uses a stored chemical energy in form of petrol and diesel to move. The engine changes the mechanical energy into heat and kinetic energy to power a car. Okay, things that moving such as vehicles, flowing water, winds have kinetic energy. तो जो movement, जो भी substance move कर रहा है, वो possess करती है kinetic energy. Okay, तो moving substance possess kinetic energy and stationary subjects possess potential energy. Okay, basically movement और stationary subject में यहाँ पर kinetic energy और potential energy यहाँ पर कहा जाता है. स्प्रिंग और अदर स्ट्रेच्ड कंप्रेस्ड मटेरियल हैव पोटेंशियल एनर्जी, जो कि मूव नहीं कर रही वो यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी शो करते हैं. ओके, द वाटर स्टोर्ड इन डैम, स्टोर मींस मूव नहीं कर रहा, रिजर्वर हैज पोटेंशियल एनर्जी विच गेट कन्वर्टेड इन फॉर्म ऑफ एनर्जी. ओके, वो एक एनर्जी की फॉर्म है. ओके, व्हेन हॉट मटेरियल्स कूल डाउन द हीट gives off and thermal energy. Okay, तो यहाँ पर जो भी hot material है वो cool हो रहा है, जैसे कि हमने a tea of cup of tea रखी है, वो धीरे-धीरे ठंडी हो रही है, तो उसमें से heat energy है, means जो potential energy है वो heat energy में convert होकर cold बना रही है tea को. Okay, तो ये transformation हो गया energy. The fuels and batteries have chemical energy stored in them. When they are used, their energy is released by chemical reaction. कुछ ना कुछ chemical reactions होती है जिसकी वजह से यहाँ पर केमिकल एनर्जी स्टोर्ड अप इन बैटरी कंजर्व रहती है. व्हेन यू वॉक ऑन द फोन, व्हेन यू टॉक ऑन द फोन, योर वॉइस दैट इज साउंड एनर्जी ट्रांसफॉर्म इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी विद द हेल्प ऑफ माइक्रोफोन. इट इज कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी एंड विच इज ट्रांसमिटेड थ्रू वायर्स और एयर. ओके, एयर और वायर्स के वजह से ट्रांसमिट होती है. ऑन द फोन द अदर हैंड, दूसरे एंड पर the electrical energy is converted into sound energy again through the speaker. Okay, the microphone or speaker ka aapko use kya pata chala ki they just convert the energy to sound to electrical and electrical to sound. Similarly, a television changes the electrical energy into light and sound. Okay, to yahan par television bhi electrical energy yahan par light and sound mein change karta hai. Light means hum dekh rahe hain wo, and sound jo ki hame speaker deta hai. As per the law of conservation of energy, okay, this is the most important law, law of conservation of energy, that energy can neither be created nor destroyed, it can only be transferred from one form to another form.
details about the transformation will be discussed in another lesson. अब one point to note is that जब भी कोई law पूछा हो, जब भी कोई law पूछा हो कि ये law कौन सा है, या फिर just question आ गया state the law of conservation order, तो आपको starting ऐसे करनी है. This law states that, okay? इतना तो common लिखना है आपको. This law states that, और आगे फिर आपको जो कि law का definition है वो लिखना है. जैसे कि law of conservation mass के लिए ऐसा होगा, this law states that the energy can neither be created nor destroyed. Okay? तो इस टाइप से जितने भी लॉ आपको पूछे, या फिर वो एनर्जी ऑफ कंजर्वेशन हो गया, मींस लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, तो यहां आपको ऐसे लिखना है स्टार्टिंग में, दिस लॉ स्टेट्स दैट द एनर्जी कैन नाइदर बी क्रिएटेड नॉट डिस्ट्रॉयड. तो यहां पर एक कॉमन सेंटेंस यहां पर आपको यूज करना है, कॉमन फ्रेज यूज करना है आपको, दैट दिस लॉ स्टेट्स दैट एनर्जी क्राइसिस एंड इट्स माइग्रेशन. व्हाट आर द एनर्जी क्राइसिस एंड इट्स माइग्रेशन? All the activities, small or big, जो भी छोटी बड़ी जितनी भी activities हो रही है, need one or another form of energy. Okay? तो यहाँ पर वो activities के लिए यहाँ पर energy जरूरी है. We can say that the energy is in the lifeline for our survival or development. Okay? हमारे survival और lifeline के development में यहाँ पर energy बहुत vital role play करता है. Because of paucity of electrical energy, some Indian households, particularly rural areas, go without electricity for days. Okay, तो अर्बन एरियाज में तो कंटिन्यूस इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई हो रहा है, लेकिन जो एरिया जहाँ पर डेवलपमेंट जरूरी है, जैसे कि हमारे रूरल एरिया हो गए, तो वहां पर इलेक्ट्रिसिटी की वेस्ट की वजह से बहुत सारी जगह ऐसी है जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं पहुंच पाती. इवन इन अर्बन एरिया सिचुएशन इज नॉट वेरी गुड, अर्बन एरिया में भी इतनी अच्छी नहीं है. Therefore, the frequent electricity cuts or several hours a day become the severe problem during the summer. Okay, इसी की वजह से summer में problems होती रहती है, जैसे कि electricity cut हो जाती है for several hours. Energy demand in future will continue to increase and India's population and need needs to grow. Means जो कि demand है, need है electricity supply, electricity कितनी चाहिए उसकी, वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, उसके भी same population भी बढ़ रही है, तो demand भी बढ़ रही है. The situation in which a country suffers frequent disruptions in energy supplies because of large and increased gaps between availability and demand. Okay, तो यहाँ पर availability और demand के बीच में जो कि need होनी है जितनी, उतनी यहाँ पर availability नहीं है. इसी की वजह से accompanied rapidly increased energy prices. Okay, यहाँ पर electricity का rate भी बढ़ रहा है क्योंकि availability कम है और need ज्यादा है, तो यहाँ पर rate भी obvious है बढ़ेगा. The threatened economic and social development of nation term as energy crisis. जितने भी form of energy है, उनकी demand बढ़ना, जिसको हम कहते हैं energy crisis. Energy crisis being faced by all developing nation, including India. Okay? India को छोड़कर जितने भी developing nation है, जो कि develop हो रहे हैं, वो सब ये crisis face कर रहे हैं. Reason behind energy crisis. Okay? It is a fact that presently around 85% of world's energy supply is met from oil, coal and resources. These are the non-renewable sources which are going to exhaust one day. Okay? Clearly we live in the age of coal and oil, but the availability of both of these resources are very limited, will not last longer of few decades. Okay? इनकी जो availability है वो बहुत कम है, और एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि ये कुछ ही डिकेड्स तक चलेगी. डिकेड मींस 10 इयर्स. ओके, 1 ओके 10 इयर इज नोन एज 1 डिकेड. ओके, तो एक्सपर्ट्स कह रहे हैं विल नॉट लास्ट बियॉन्ड फ्यू डिकेड्स. फ्यू डिकेड्स तक ही चलेंगे, आगे नहीं चलेंगे. इफ वी थिंक दैट इंडियन सिचुएशन, कोल अकाउंट फॉर 70% ऑफ एनर्जी प्रोडक्शन. कोल हमारा 70% ऑफ एनर्जी प्रोडक्शन कोल पे डिपेंड है. However, it is a limited resource and also creates environmental problems. जल रहा है, global warming CO2 release कर रहा है, okay? Even if more coal is mined, the increased gap between the demand and supply of energy cannot be easily bridged.
तो अभी और ज्यादा भी कोल निकाला जाए तो भी इंडिया की जो नीड है इलेक्ट्रिसिटी की वो ब्रेज नहीं हो सकती, कवर नहीं हो सकती. इंडियन विलेजर्स आर फोर्स्ड टू स्पेंड फ्रॉम 2 टू 6 आवर पर डे गैदरिंग फ्यूल फॉर द हाउस होल्ड कुकिंग. रूरल एरिया के इतने खराब हालात है कि वो 2 से 6 घंटे सिर्फ फ्यूल के लिए, खाना बनाने के लिए फ्यूल के लिए यहाँ पर मेहनत करते हैं. मोर ओवर इंडिया रिलायंस ऑन फायरवुड हैज लीड टू डिफॉरेस्टेशन एंड पॉपुलेशन. और जो वुड कट हो रहा है यहाँ पर उसकी वजह से डिफॉरेस्टेशन एज वेल एज पॉल्यूशन, वुड को जलाते हुए पॉल्यूशन फैल रहा है. दस बेसिक रीजन बिहाइंड एवरी एनर्जी क्राइसिस, सभी एनर्जी क्राइसिस के बीच में ये थोड़े बेसिक पॉइंट्स है जिसको आपको याद रखना है. अवर ओवर डिपेंडेंस ऑन लिमिटेड एंड एग्जॉस्टेबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी सच एज कोल एंड कोल. जो सोर्सेज ऑलरेडी हमें पता है कि दे आर गोइंग टू बी फिनिश्ड एग्जॉस्ट वन डे, खत्म होने वाले एक दिन जाकर, तो हम उस पर डिपेंड क्यों करें. ओके, ओवर डिपेंडेंस डिपेंड तो रहे लेकिन हम ओवर डिपेंडेंस कर रहे हैं उस पर ही कंप्लीटली डिपेंड हो रहे हैं जो कि एक दिन खत्म होने वाला है. इंक्रीजिंग गैप इन डिमांड एंड सप्लाई ऑफ एनर्जी, सप्लाई बहुत ज्यादा है और जो डिमांड बहुत ज्यादा है और सप्लाई बहुत कम है. एवर इंक्रीजिंग प्राइसेस ऑफ एनर्जी एंड फ्यूल फ्रॉम अदर कंट्रीज. ओके, दूसरे कंट्रीज के मुताबिक जैसे कि हम मान ले कि हमारे यहाँ पेट्रोल का रेट है हमारा 52 रुपीज. जस्ट अज्यूम द रेट ऑफ पेट्रोल इन इंडिया इज 52 रुपीज. अब जब हम ट्रैवल करते हैं, जस्ट मान लो कि हम USA गए तो वहां पर 85 रुपीज इज इक्वल टू 1 USD. 85 रुपीज इज इक्वल टू 1 USD. ओके, तो वहां पर 85 और यहाँ पर 52 का 1 लीटर का रेट, तो यहाँ पर 85 रुपीज तो मीन्स यहाँ पर 0.8 something USD उनको पर लीटर मिलता होगा पेट्रोल. ओके, वहां पर वो गैसोलीन कहते हैं, गैसोलीन. ओके, तो वहां पर उनको 0.8 USD गैसोलीन मिलता है. ओके, और यहाँ पर हमें मिलता है ₹52. तो बेसिकली दूसरे कंट्रीज का कंपैरिजन में हमें ये महंगा पड़ेगा क्योंकि वहां पर 0.8 USD में वो लोग 1 लीटर पेट्रोल ले रहे हैं और यहाँ पर हम टोटल 52 रुपीज में हम पेट्रोल ले रहे हैं. तो दूसरे की कंपैरिजन में हमें पेट्रोल मीन गैसोलीन हमें महंगा पड़ रहा है. दैट्स व्हाई जो हमारा डेवलपिंग का जो वे है, हम डेवलप होने जा रहे हैं वहां पर हम कहीं ना कहीं हम डिस्टर्ब हो रहे हैं. ओके, जिसकी वजह से इंक्रीज प्राइस इंक्रीज हो रही है. अगर कल जाकर अगर पेट्रोल 85 रुपीस हो गया, कल जाकर पेट्रोल 85 रुपीस हो गया तो हमें कितना लॉस होगा कि 85 रुपीस का ओनली 1 लीटर पेट्रोल. बट जब हम यूएसडी की बात करें तो देयर विल बी ओनली 1 US dollar. ओके, तो यहां पर अदर कंट्रीज के कंपैरिजन में यहां पर हमारे रेट बहुत इंक्रीज हो रहा है फ्यूल के लिए. रिलक्टेंस इन यूजिंग अल्टरनेटिव एंड रिन्यूएबल सोर्सेस ऑफ एनर्जी सच एज सोलर एंड बायो. रिलक्टेंस मींस कहीं ना कहीं हम पीछे पड़ रहे हैं वो सारी एनर्जी सोर्सेस ऑफ एनर्जी को यूज कर रहे हैं. ओवरयूज एंड मिसयूज इज द मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट. Overuse and misuse. We are not saving electricity. Ever switch the light when they are not need. Ever switch the fan when they are not in use. Okay, तो यह हमें ध्यान देना चाहिए. Methods of mitigating energy crisis. Okay, तो यहाँ पर उनको overcome कैसे करें. In order to mitigate the problems of energy crisis, the government as well as the people of the country should take collective serious step. Okay, साथ में मिलकर एक decision लेना होगा जिसकी वजह से हम ये क्राइसिस को यहाँ पर हम ओवरकम कर सकें. इट इज बिलीव दैट वन पॉसिबल सॉल्यूशन फॉर इंडियाज एनर्जी प्रॉब्लम इज न्यूक्लियर पावर एज कंपेयर्ड टू कोल, ऑयल, पेट्रोल, ओके, गैसोलाइन. उसके कंपैरिजन में यहाँ पर न्यूक्लियर पावर है वो ज्यादा टाइम तक अवेलेबल हो सकता है. दैट्स व्हाई तो हमें धीरे धीरे इन न्यूक्लियर पावर प्लांट्स पर हमारा एनर्जी डिमांड को शिफ्ट करना होगा. दैट्स व्हाई हम एनर्जी को ज्यादा से ज्यादा एफिशिएंटली यूज कर सके. वी साइन अ न्यूक्लियर डील टू इंपोर्ट फ्यूल एंड टेक्नोलॉजी. एक इंस्टीट्यूशन है द मॉडल ऑफ न्यूक्लियर पावर्ड एनर्जी हैज बीन सक्सेसफुल इन कंट्रीज लाइक फ्रांस. दे मीट मोर देन 75% ऑफ इलेक्ट्रिसिटी रिक्वायरमेंट.
रिक्वायरमेंट है, न्यूक्लियर पावर प्लांट से ही मोर देन 75% ऑफ एनर्जी रिक्वायरमेंट यहाँ पर फ्रांस में हो रही है, तो यहाँ पर इंडिया में भी वो टेक्नोलॉजी लाना शुरू किया है। द यूज ऑफ रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी लाइक सोलर पावर, विंड पावर, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर, बायोगैस, बायोफ्यूल इज यूज शुड प्रमोटेड, उनको प्रमोट करना चाहिए, अवेयर करना चाहिए कि ये सारे उसको यूज करो। एज ऑटोमोबाइल आर द मेजर कंज्यूमर ऑफ पेट्रोलियम फ्यूल्स एंड ऑयल्स, ओके, तो यहाँ पर पेट्रोलियम ऑटोमोबाइल्स में ही यूज करते हैं। ऑटोमोबाइल्स ऐसी एक कंट्री की फील्ड है जिसमें जिसको देखकर हम कह सकते हैं कंट्री डेवलप है या नहीं। ओके, शुड बी मेड टू इंक्रीज माइलेज एंड स्टैंडर्ड फॉर ऑटोमोबाइल, ओके, यहाँ पर तो जो ऑटोमोबाइल्स का जो व्हीकल्स है उनके माइलेज यहाँ पर इंक्रीज करने चाहिए जिससे कम फ्यूल में वो ज्यादा से ज्यादा एफिशिएंसी के साथ वो काम कर सके। Even the generation of energy for renewable sources is not very simple and cost effective. Means जो renewable sources उनमें से भी energy निकाले यहाँ पर as simple नहीं है जैसा हम सोच रहे थे। Therefore, all of us should make a sincere efforts to make the conservation. क्योंकि तो हम generate करने में भी अब बहुत time लगेगा, तो हमारे पास अभी at present एक ही उपाय है जो कि हम save करें और waste ना जाने दें। Being an agricultural nation, we should have come up with a more ignitious solution to produce ethanol biofuel from sugar cane and vegetable. Okay, तो यहाँ पर farming की यहाँ पर इंडिया में कमी नहीं है। Although हम सारे farming के rights को अनदेखा कर देखें, तो भी sugar cane और vegetable oils के जो waste रहते हैं, उनमें से हम ethanol and biofuel extract कर सकते हैं, जो कि हम as a fuel use करें। In addition, the above initiative to solve the problems of energy crisis. We should follow an energy conservation approach in our day-to-day life. Some useful tips on how we can save energy in our daily life are given in section. The conservation of energy. How we can do the conservation of energy, or what are the major steps we should take to conserve the energy? Okay. The key for resolving the power country's energy crisis lies with us citizens. Among things we can do is the conservation of our non-renewable sources of energy. We said that. Energy saved is a good as energy generated. जितना save हुआ है उतना ही यहाँ पर good होगा कि generate करे, जिससे हमें कम से कम generate करना पड़े और हम efficiently use कर पाए। Therefore, we should not only the judiciously use energy. Judiciously means बचा के ज्यादा उनको importance देकर have save energy as much as we can. Okay, ज्यादा से ज्यादा हम energy save करें। You can start conservation of energy in your home. Some of the important tips for saving energy. आप अगर energy save करना आज से start कर दे, तो आपको next month ही आपको उसका result मिल जाएगा. You will get less amount of electricity bills. Okay, तो ये फायदा है कि आप electricity save करके आप क्या करते हैं? Switch off lights, fans and other appliances when it not used. Water taps should be not left open. Water taps, जो भी हमारे resources है, basically यहाँ पर हम रिसोर्सेज की बात कर रहे हैं कि रिसोर्सेज को हम कैसे बचाएं। वाटर टैप शुड नॉट बी लेफ्ट ओपन, खुला नहीं छोड़ना चाहिए। व्हाइल कुकिंग राइस दाल एक्सेट्रा द वेसल शुड कवर्ड रिमेन कवर्ड ऑफ ऑफ कुकिंग, द ओनली रिक्वायर्ड क्वांटिटी ऑफ वाटर शुड बी यूज्ड, क्योंकि टाइम जितने रिक्वायर्ड है उतनी ही यूज करनी चाहिए। इफ यू सोक पल्सेस इन वाटर फॉर सम टाइम बिफोर कुकिंग इट विल सेव एनर्जी इन कुकिंग, यहाँ पर जो पानी में यहाँ पर पल्सेस को यहाँ पर सोक किया है उसी पानी को आप यूज करके कर सकते हो कुकिंग में, तो यहाँ पर आपका वाटर भी सेव करेगा एंड विल सेव एनर्जी। अनदर वे ऑफ सेविंग एनर्जी इज यूज ऑफ मोर एफिशिएंट अप्लायंसेस, जैसे मोर एफिशिएंट अप्लायंसेस यहाँ पर डेवलप्ड है हमारे कंट्री में, जैसे कि एलईडी बल्ब हो गया, ओके, सीएफ लाइट हो गया, तो वो कम एनर्जी कंज्यूम करके ज्यादा आपको ब्राइटनेस देती है, ज्यादा टाइम तक ड्यूरेबिलिटी देती है, तो यहाँ पर ऐसे अप्लायंसेस को यूज करें जो खुद एनर्जी सेव करे। फॉर एग्जाम्पल एलईडी एंड सीएफ लाइट इज मच मोर एफिशिएंट देन अ ट्यूब लाइट और बल्ब, एंड अ ट्यूब लाइट गिव्स अ मच मोर लाइट देन अ बल्ब ऑफ सेम पावर रेटिंग। ओके, तो यहां पर जो ये फीचर्स और अप्लायंसेस जो डेवलप है एलईडी एंड सीएफ लाइट, तो वो भी कंपैरिजन में ज्यादा एफिशिएंट है और कम एनर्जी कंज्यूम कर रहे हैं। इनफैक्ट बल्ब्स आर टोटली फेज्ड आउट इन सम कंट्रीज, कुछ कंट्रीज में भी अब बल्ब है तो टोटली फेज आउट हो चुके हैं। बेटर स्टोव्स बर्निंग फ्यूल एफिशिएंट एंड गिव मोर हीट पर यूनिट फ्यूल बर्न, ओके, यहां पर बर्न स्टोव्स की भी अगर आप स्टोव यूज करते हो तो उसकी भी एफिशिएंसी बढ़ानी चाहिए, और या फिर ज्यादा एफिशिएंसी वाला स्टोव यूज करने चाहिए जिसका हीट पर यूनिट फ्यूल बर्न ज्यादा हो। द फ्यूल एफिशिएंट व्हीकल्स शुड बी यूज्ड एंड द इंजन शुड बी मेंटेन प्रॉपरली, तो इंजन है जो कि
ऑटोमोबाइल इंजन जो कि यूज होता है गैसोलीन यूज करता है, तो उस मेन इंजन को भी ज्यादा एफिशिएंट बनाना चाहिए जिससे वो ज्यादा एनर्जी रिलीज करे, जिससे कम फ्यूल कंजम्पशन में ज्यादा से ज्यादा एनर्जी एज ज्यादा से ज्यादा ऑटोमोबाइल्स वर्क कर सके। फॉर मोर एनर्जी एफिशिएंट इलेक्ट्रिक अप्लायंस हैव एनर्जी सेविंग स्टार्ट शुड बी यूज्ड। यहां पर हर एक अप्लायंस को हम एनर्जी सेविंग इलेक्ट्रिसिटी सेविंग स्टार्ट्स देते हैं, आपने सभी अप्लायंस के ऊपर देखा होगा, तो आपको ऐसा यूज करना है, ऐसा चूज करना है, ऐसा बाय करना है जिसके स्टार्ट्स ज्यादा हो। There are some of the habits you can save a lot of energy. You should find ways for wasting energy that it can be saved. For example, if you require go to the nearby places to walk or bicycle, avoid the use of automobile. Okay? तो अगर आपको पास की कोई ऐसी प्लेस जाना है जहाँ पर आप चलते या फिर साइकिल लेके जा सकते हैं, तो आपको ऑटोमोबाइल का यूज नहीं करना चाहिए। यू मे यूज पब्लिक ट्रांसपोर्ट। पब्लिक ट्रांसपोर्ट एक बात आपको समझनी है, आप अगर पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज नहीं करोगे, बस खाली होगी तो भी उसको जिसका रूट है वो फॉलो करना होगा। तो बेटर ये होगा कि आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट को यूज करें, ना कि उसको खाली रखें। शेयर ऑटोमोबाइल राइड्स टू ऑफिस। ओके, तो यहाँ पर अगर आपका एक कलीग है या फिर क्लासमेट है जो कि सेम स्कूल जा रहा है आपके साथ क्लासमेट है, तो बेटर ये रहेगा कि आप दो इंडिविजुअल ऑटोमोबाइल्स ना यूज करकर यहाँ पर शेयरिंग करके दूसरे के साथ जाए, जिसके फ्यूल सेव हो सके इंस्टेड ऑफ ड्राइविंग अलोन टू ऑफिस। यहाँ पर अलोन आओ, उससे अच्छा बेटर यह है कि शेयर करके एनर्जी सेव करो। लेट्स गो थ्रू द इंटेक्स, वी आर लेफ्ट फॉर द कंक्लूजन। List out a few activities from your daily life in which form of energy are involved. Okay, which form? जैसे कि हमने फैन ले लिया, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, प्रोजेक्टर इलेक्ट्रिक एनर्जी, कैमरा इलेक्ट्रिकल when charging and when it's not charging it's chemical. Okay, battery save है. Then I'm standing here with chemical and mechanical energy. Then opening and closing of door, mechanical energy, heat energy. What are the three most common forms of energy we use frequently? तो यहाँ पर energy हो गया, mechanical हो गया, chemical. Okay, electricity, mechanical, chemical. Differentiate between renewable and non-renewable. Renewable source which can be regenerated and used again and again. Okay, they are the renewable source and the non-renewable sources. The non-renewable sources are which is used only one time. Okay, which can be used only one time. जैसे कि एक मैंने coal लिया, उसको जलाया और उसमें से heat energy release की. अब वो कोल है वो वापस हीट एनर्जी रिलीज नहीं कर सकता, मींस दे आर नॉन रिन्यूएबल सोर्स। नेक्स्ट इंडेक्स क्वेश्चन, नेम एनी फोर नॉन रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी एंड गिव एट लीस्ट वन एडवांटेज ऑफ ईच। जैसे कि फॉसिल हो गया तो बहुत हीट रिलीज करता है जिससे ज्यादा एनर्जी हम डेवलप कर सकते हैं, फॉसिल। ओके, फर्स्ट हो गया। Same for coal, कि वो energy as compared to fossil कम करता है लेकिन efficiently heat देता है, जिसकी वजह से वो another form of energy में easily transform कर सकता है। The next is nuclear power plant। okay? तो nuclear power plant uranium से होता है। We know that it is non-renewable, एक time खत्म हो जाएगा, लेकिन as comparative to others, वो ज़्यादा efficiently काम करता है और a few nuclear reaction can give a lot amount of energy, बहुत ज़्यादा energy देता है, जिसकी वजह से they can be formed in the different another form, जैसे कि electricity हो गया, mechanical हो गया, chemical हो गया। तो यहाँ पर nuclear को भी use करना है, क्यों better advantage है। And the fourth one we can say natural gas for automobiles. नेचुरल गैस कंजप्शन होकर, ओके, अभी ऑलरेडी नो दैट कंजप्शन के टाइम वो ऑटोमोबाइल में यूज होती है, तो यहाँ पर वो ज्यादा एफिशिएंटली बर्न करके, ज्यादा एफिशिएंटली बर्न होकर ज्यादा एनर्जी रिलीज कर दिया। ओके, तो यहाँ पर वो उसका एडवांटेज है। न्यूक्लियर एनर्जी इज कंसिडर्ड टू बी वेरी पावरफुल अल्टरनेटिव ऑफ फॉसिल फ्यूल्स, इवन देन व्हाई इट इज नॉट बीइंग यूज्ड एज सच लार्ज स्केल। तो यहाँ पर हमें पता है कि न्यूक्लियर एनर्जी ज्यादा एफिशिएंटली हीट देती है, ज्यादा बेटर है एज कंपेरिजन टू फॉसिल फ्यूल्स, बिकॉज उनका जो न्यूक्लियर एनर्जी का जो डिसएडवांटेजेस है, जैसे कि अगर लीक हो गया तो, अगर कोई ब्लास्ट हो गया तो,
उसको सेटअप करने में बहुत न्यूक्लियर पावर जनरेटर्स ओके न्यूक्लियर पावर प्लांट्स चाहिए जो कि बहुत हाईली कॉस्टली होते हैं. दैट्स व्हाई दे आर नॉट यूज्ड एंड इट इज कंटिन्यूअसली डेवलपिंग आवर नेशन दैट टू एफर्ट सभी लगा रहे हैं दैट इंस्टीट्यूशंस कंटिन्यूअसली एफर्टिंग फॉर दैट. What are the limitations of using natural gas for our meeting of energy requirements? तो natural gas है वो easily available है, जिसको easily heat में convert कर सकते हैं और energy gain कर सकते हैं. They are the non-renewable sources. Next thing that index number 12. Name any one alternative source of energy you like to use in your home. Okay, I will use solar energy क्योंकि solar energy electrical energy में convert करती है और in our homes basically all the needs are satisfied by electrical energy including the water motor or etc. Okay. Biofuel is considered a good fuel. Why it is not being used as mass scale to replace the fossil fuel? Biofuels हमने माना कि वो renewable है और good fuel जाता है, लेकिन जो वो develop होती है, वो हमें मिलती है waste में से, sugar के factory के waste में से and other waste products. तो यहाँ पर वो हमारी जो raw materials है, वो यहाँ पर collect नहीं हो रहे हैं. That's why we are using fossil fuels. और fossil fuels इसलिए heat ज़्यादा release करती है. तो biofuel के लिए क्यों है? Okay? All everybody have its own greed, okay? लालच होती है. तो अगर फॉसिल फ्यूल में से इजीली हमें मिल रही है, कल का देखेंगे जब और वो नहीं होगा, लेकिन आज हमें मिल रही है तो आज हम उसे यूज करेंगे. वो है बात यहाँ पर. लिस्ट एनी फायर रेडिएशन यूज ऑफ सोलर एनर्जी. ओके, दे आर द सोलर कुकर, सोलर वाटर हीटर, सोलर वाटर पंप. ओके, दे आर यूज ट्रेडिशनली टू यूज इट. नेक्स्ट इन टेक्स्ट, what are the steps that you can should take for the saving energy at home or in the office? Okay, energy ki jab baat karte to sare resources ki baat karte hain. Yahan par switch off in the lights fans and every appliances when it is not in use, then sharing the automobiles, not wasting that individual fuel on each and everybody's vehicle. Okay, तो यहाँ पर ऊपर हमने जितने भी स्टेप पढ़े वो आप लिख सकते हो. लिस्ट इन थ्री रीजन बिहाइंड एनर्जी क्राइसिस इन योर कंट्री. ओके, तो पहली हो गई ग्रीड, क्योंकि लालच जिसकी वजह से क्राइसिस बढ़ रहा है, जिसको मिल रहा है वो भर के इस्तेमाल कर रहा है, सेव नहीं कर रहा. ओके, तो नेक्स्ट पॉइंट हो गया कि जो सप्लाई है उससे ज्यादा बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट है. ओके, एंड नेक्स्ट वन इज कि अवेयरनेस नहीं है. ओके, जिनके पास है और जिनके पास नहीं है फिर भी अवेयरनेस नहीं है. What do you mean by the statement that energy can neither be created nor destroyed? यहाँ पर जो statement है, law है, that energy conservation law, तो law state करता है हमें कि energy है वो ना कि produce हो सकती है ना destroy हो सकती है, वो सिर्फ एक form में से दूसरे form में convert हो सकती है, जो कि हम हमारे daily to daily life में कर रहे हैं. तो यहाँ पर what we have learned, there are sections, all the processes taking place require energy. And energy is the ability to do work. Okay, energy को define करें तो हम ऐसा define कर सकते हैं जैसे कि ability to work is called energy. The sun is considered the ultimate source of energy. Sun is considered the ultimate source of energy of life on earth. Okay, well, all the directly or indirectly use sun energy, which is also called solar energy. हम धूप में खड़े हैं तो हम energy gain कर रहे हैं, vitamin D. Okay, वो एक energy ही हुई हमारे लिए. Coal and petroleum are the fossil fuels. Presently, they are main source of energy in the country because they are easily available and working efficiently, but it is non-renewable source. Energy sources are either renewable or renewable, either renewable or non-renewable. Non-renewable sources are getting depleted. Okay, so non-renewable sources we use kar rahe aur ek din khatam hone wala. We should try to utilize the renewable sources of energy in order to conserve fossil fuels and also the protect environment. तो यहाँ पर हमें यूज करना चाहिए रिन्यूएबल सोर्सेज जिससे एनवायरमेंट सेव हो. एनर्जी एग्जिस्ट इन वेरियस फॉर्म्स. एनर्जी कैन बी ट्रांसफॉर्म्ड फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर फॉर्म. एनर्जी कैन नाइदर बी कॉल्ड एज डिस्टर्ब. इन एनी एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन द सम ऑफ ऑल एनर्जी रिमेंस कांस्टेंट. तो यहां पर अगर हीट एनर्जी एक केमिकल एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है
पहले जितनी एनर्जी थी उतनी ही रहेगी, लेकिन आप नोटिस करोगे तो जितना आउटपुट दिया तो इनपुट दिया था उतना आउटपुट नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि जो बची एनर्जी है वो हीट एनर्जी में लॉस हो जाती है। कोई भी ट्रांसफॉर्मेशन में हीट एनर्जी में लॉस होना बनता ही है, होता ही है, और जिससे एफिशिएंसी कम होती है। फिजन इज अ प्रोसेस स्प्रेडिंग अबाउट न्यूक्लियस हैवी एटम्स इनटू द फ्रैगमेंट्स ऑफ रफली एन इक्वल मास। ओके, यहां पर स्प्लिटिंग होना एनर्जी का यूरेनियम का, जिसमें से एनर्जी रिलीज होती है। हाई अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज इस प्रोसेस ऑफ रेगुलर फिजन वेयर द मिसिंग मास गेट्स कन्वर्टेड इनटू द एनर्जी इज इक्वल टू mc स्क्वायर। तो यहां पर मास है और यहां पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द एनर्जी है, तो यहां पर मिसिंग मास ही यहां पर एनर्जी में कन्वर्ट होता है। In order to conserve energy, we should not try to judiciously, not only judiciously use energy sources, we should also save energy. संभाल कर use तो करना चाहिए, उससे ज़्यादा save भी करें। If you don't need the fan, then don't turn on. Okay? लेकिन आप मुझे ज़रूरी भी नहीं है, लेकिन भी मैं use कर रहा हूँ। That's why it is called not using the judiciously the resources. Experience देख लेते हैं। What are different forms of energy? Okay? Various are divided into two types: renewable, non-renewable. We are already studied. Distinguish between the conventional and non-conventional. Conventional means जिसे हम लोग मिल रहे हैं, non-conventional जिसको indirectly मिल रहे हैं। What are the conventional sources of energy? Conventional source जो है जैसे कि sun हो गया, okay? जो कि renewable source वो सारे conventional होता है। Why non-conventional are preferred? Sources of energy are preferred over the conventional. Non-conventional easily efficiently work करते हैं, इसलिए sun is the ultimate source of energy. Justify this statement. Solar energy जिससे हम electric energy convert करके उससे हम बाकी सारे energy में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसा या अल्टीमेट सोर्स एंड वन ऑफ द मोस्ट पॉइंट रेड सोलर एनर्जी अब तक माना जाता है, दैट इज जब तक ह्यूमन बीइंग्स प्रेजेंट है तब तक वो एग्जॉस्टिबल नहीं है। ओके, दे आर इनएग्जॉस्टिबल। लिस्ट सम यूज ऑफ न्यूक्लियर एनर्जी। लिस्ट सम यूज ऑफ न्यूक्लियर एनर्जी। न्यूक्लियर एनर्जी की यूज यहां पर एनर्जी एनर्जी फिर कन्वर्ट करो किसी में भी यूज हम कर सकते हैं। व्हाट आर द हैजार्डस प्रोडक्शन ऑफ न्यूक्लियर एनर्जी? हैजार्डस तो यहां पर लीक हो गए रेडिएशन, तो हमको चीर के हमारे पास रेडिएशन निकल जाएगी और हम डाई हो जाएंगे। ओके, तो यहाँ पर अगर ब्लास्ट हो गया तो पूरा एरिया, जैसे कि हिरोशिमा नागासाकी, हिरोशिमा एंड नागासाकी दोनों जगह पर अमेरिका ने जो एटम बॉम्ब डाला था जिसकी वजह से न्यूक्लियर रेडिएशन आज भी प्रेजेंट है वहां पर। जो भी न्यू बॉर्न बेबी होता है उसमें कुछ ना कुछ म्यूटेशन होता है, ओके, जो कि बहुत हार्मफुल होता है। व्हाट मेजर शुड टेक टू मिटिगेट द प्रॉब्लम्स? ओके, यहां पर पूरा टॉपिक हम पढ़ के लिखते हैं। व्हाई शुड वी सेव एनर्जी? बिकॉज़ the energy is limited and the demands are increasing day by day, that's why we should save, conserve the energy. So यहाँ पर हमारे chapter getting over that the sources of energy, okay? तो हमने जैसे देखा कि ये जो chapter है module 4 possessing the highest and marks allotment, that's why we have to focus on that and ध्यान से पढ़ना, और we are going to study one by one every chapters of our module 4. So stay connected, confused na rahe aur concentration banaye rakhe. We are going to start a new chapter naming the work energy, work and energy. Okay, तो हम देखेंगे इस चैप्टर में कि what are जो हमने last previous chapter में देखा कि हम energy gain करते हैं, तो उसमें से कैसे वर्क में हम मैकेनिकल एनर्जी या फिर केमिकल एनर्जी में ट्रांसफॉर्म करते हैं, हम क्या वर्क करते हैं और क्या एनर्जी होती है। इन प्रीवियस लेसन, ओके, चैप्टर नंबर 13 वर्क एंड एनर्जी, इन प्रीवियस लेसन वी हैव लर्नड दैट द फोर्स चेंजेस द मोशन। ओके, जैसे कि एनर्जी को यूज किया, मैकेनिकल एनर्जी यूज की, उससे हमने फोर्स किया तो कोई बॉल मूव हुआ, मींस काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हुआ। ओके, बट ड्यूरिंग द चेंज इन मोशन ऑफ द बॉडी ऑन व्हिच फोर्स इज अप्लाइड आल्सो मूव थ्रू सम डिस्टेंस। Leaders to the more basic concepts is work, power and energy. We will discuss in this lesson work, power and energy. We commonly use the words like work and energy in our day-to-day life. पे हम ये सारे words use करते हैं। Let us study the lesson and found out the science defining these terms. We will also come to know in this chapter about the various forms of energy. Example of their interconversion, एक दूसरे से conversion, interconversion means one form to another form convert होना, the most basic law that governs the energy of transformation, that is law of conservation of energy, जो कि हमने previous chapter में ऊपर से देखा। Sometimes we want to work to do more done more quickly,
The quantity which measures that rate the work is done is known as power. Okay, the rate of done of work. Okay, the rate of work doing is known as power. हम कह सकते हैं. Performance of machine is used rated by power. तो उसकी power कितनी है? Performance means कितनी energy ले रहा है और कितना work कर रहा है. Input कितना है और output कितना है उसे हम कहते हैं power. We are going to study the defined terms work energy and their SI units. SI units, okay? SI units आपको बहुत ध्यान रखना है. Compute work done by a constant force, least variations, form of energy like mechanical, thermal, light, sound, electrical, chemical and nuclear energies with examples हम देखेंगे. Define and explain the potential and kinetic energy. Okay, so potential kinetic energy आया means यहाँ पर motion and stationary दोनों आ गए होंगे including the formulas. Cite examples of translation of energy. State and explain the law of conservation of energy with the help of suitable example. And explain the term power and define its SI unit what. Very first topic it is work. Okay, तो यहाँ पर हमने देखा था ability to do work is known as energy. Okay, तो यहाँ पर work कैसे करेंगे? Work is a common term we use in our day-to-day conversion. Ordinarily we include the standing, reading, lying, etc. in category of work. हम खड़े हैं वो भी एक work है, बैठे हैं वो भी एक work है. But in science, physical work has very specific meaning. In science. Physical work के लिए specific meaning है. Work is said to when force is applied on the body and body moves to some distance direction of the force. अगर कोई ball पड़ा है जिसे हमने धक्का मारा और वो body कुछ distance तक move हुई in force of जिस force में मैंने direction में मैंने force दिया था उसी force में body वो move हो रही है उसे यहाँ पर science ने define किया ball. Okay? Through some distance to elaborate if force is applied on the body and the body does not move then no work is done. Okay, तो यहाँ पर force apply हुआ और body move नहीं की means कोई work नहीं हुआ. For example, when you try to push ball, you do not any work if distance move the ball is zero. Means जिस substance को आप धक्का लगा रहे हो वो move नहीं हो रहा तो आपने कुछ भी work नहीं किया. A car moving with constant velocity when a road level does not have any weight work, okay, because the fuel is consumed is used in during the work against friction, so then the velocity may be maintained. If the work force and displacement are perpendicular to each other, the work done will be zero. अगर force है और displacement है वो एक दूसरे के perpendicular direction बना रहे हैं, means यहाँ से मैंने force दिया, okay, और वो ऐसे ही खड़ी और वो move नहीं कर रही and displacement are perpendicular to each other, वो ऐसे move नहीं कर रहे, then the force will be zero. तो आपको याद रखना है कि अगर direction of force and displacement अगर perpendicular हो, means यहाँ से वो perpendicular, ये दीवार ऐसे खड़ी है और वो ऐसे धक्का लगा रहा है, means यहाँ पर 90 degree form हो रहा है, तो यहाँ पर work will be zero. No displacement, no work is done in case of ball. Displacement हम उसे कहेंगे shorted distance, okay? Shorted distance हम कहेंगे displacement को. अगर कोई चीज को मैंने धक्का लगा और वो move हुई तो वो जितना move हुई उसे हम कहेंगे displacement, okay? तो यहाँ पर हमने देखा कि what is displacement, what is work, what is energy and how the what is the definition of work. Okay, the definition of work आपको ये याद रखना है, okay? ये एक point याद रखना है आपको. If no force, if the force applied on body and body is either at rest or moving with a constant velocity, so no work is done. अगर force लग रहा है लेकिन body है वो constant velocity is, as it is की वैसी ही रहती है, तो उसका कोई भी state change नहीं करती, तो no work is done on that. Okay?